मोतिहारी हवाई अड्डा से लेकर कचहरी चौक के बीच में जो रेलवे ओवरब्रिज बन रहा था उसका कार्य अंतिम चरण पे है। बहुत ही जल्द आप सभी के लिए शुरू कर दिया जाएगा। आइए आपको दिखाते हैं। जी हाँ, अगर आप मोतिहारी वासी हैं और हवाई अड्डा चौक से लेकर कचहरी चौक के बीच में लगने वाले जाम से परेशान है तो अब परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि बहुत ही जल्द ये ओवरब्रिज आप सभी के लिए ओपन कर दिया जाएगा। बन रहे इस ब्रिज की लंबाई लगभग 500 मीटर है, जिसमें से 26 मीटर रेलवे ओवरब्रिज है। बस कुछ ही महीनों का इंतजार है, उसके बाद आप अपनी गाड़ियां इस पे दौड़ा सकते हैं। तो इस रील को लाइक करके शेयर कर दीजिए और जाते जाते पेज को फॉलो कर लीजिए।